अरे मैं चावल हूँ, मुझे फ्रिज में मत रखो, बैक्टीरिया बढ़ जाएंगे, खराब हो जाऊंगा, खाने पर फूड पॉइजनिंग हो सकती है, निकालो मुझे बाहर। अरे मैं टमाटर हूँ, मुझे फ्रिज में मत रखो, मेरी बनावट खराब हो जाएगी, बाद में खाओगे तो एसिडिटी आएगी और जलन होगी, निकालो मुझे बाहर। अरे मैं उबला हुआ अंडा हूँ, मुझे फ्रिज में मत रखो, मेरा प्रोटीन खराब हो जाएगा, बाद में उल्टी आ सकती है, निकालो मुझे बाहर। सुनो, मैं दही हूँ, मुझे फ्रिज में डालोगे तो मेरे अच्छे बैक्टीरिया मर जाएंगे और फिर मुझे खाया तो पेट बिगड़ जाएगा। सुनो, मैं प्याज हूँ, अगर मुझे फ्रिज में रखोगे ना तो मैं चिपचिपा हो जाऊंगा और मुझे खाने से गैस होगी, पचन भी खराब हो सकता है।